हे गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज इस वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप किसी का फ़ोन रिकॉर्ड करना चाहते हो पर अभी जो फ़ोन लॉन्च हो रहा है उस सब में एंड्रॉयड 11 वर्जन है, और एंड्रॉयड 11 वर्जन होने के लिए उसमें आपको गूगल डायल देखने को मिलेगा, जहाँ पे अगर आप किसी का भी फ़ोन को रिकॉर्ड करना चाहते हो तो उसमें आपका पहले से ही एक वार्निंग साउंड आ जाता है, आपका कॉल रिकॉर्ड हो रहा है, वो आप भी सुन पाएंगे, जिसका कॉल आप रिकॉर्ड कर रहे हैं वो भी सुन पाएंगे। तो गाइज मैं फिलहाल मोटरोला G60 को यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके पास किसी भी ब्रांड का फ़ोन हो पर उसमें अगर एंड्रॉयड 11 वर्जन सपोर्टेड है तो आपको सेम काम करना है अगर आप चाहते हो कॉल रिकॉर्ड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अभी मैं फिलहाल क्या कर रहा हूँ, तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपका जो प्रॉब्लम है उसको मैं आपको दिखाता हूँ, उसका बाद जाकर उसका सॉल्यूशन को मैं आपको जरूर दिखाऊंगा विथ प्रूफ के साथ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए पहले प्रॉब्लम क्या है। देखिए दोस्तों, अगर आप किसी को फ़ोन करते हो तो आपका सामने पहले लाउड में डाल देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, थोड़ा उसको पिक करने दीजिए फ़ोन को। ठीक है, हाँ, पिक कर लिया मेरा फ़ोन को। अभी मैं चाहता हूँ उनका बात को रिकॉर्ड करने के लिए, कभी कभार डॉक्यूमेंट्री के लिए रिकॉर्ड करना पड़ता है। तो देखिए दोस्तों, रिकॉर्डिंग में जब आप मैं क्लिक करेंगे तो आपको एक वार्निंग मिलेगा। सोचिए अभी रिकॉर्डिंग हो रहा है। ठीक है दोस्तों, अगर मैं चाहता हूँ उनका बात रिकॉर्डिंग हो गया, अभी उसको क्लोज करना चाहता हूँ तो मैं स्टॉप कर दूंगा। ये भी एक वार्निंग दे रहा है, और मेरा पीछे जो बंदा का मैं बात रिकॉर्डिंग किया है वो भी सुन पाया जो मैं उसका बात को रिकॉर्ड किया है। तो गाइज, ये जो प्रॉब्लम है इस प्रॉब्लम को हमेशा के लिए सॉल्व करने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले इस फ़ोन को मैं कट करके देता हूँ। उसका बाद देखिए दोस्तों, हमारा पास जो कॉल का आइकॉन है, मतलब जिसका थ्रू हम लोग कॉल करते हैं, उसको हम लोग डिलीट कर देंगे करके सेम एक कॉल को डाउनलोड करेंगे जो सेम काम करेगा। पर ये जो गूगल डायल है ये नहीं है, दूसरा वाला है। पर वो कहाँ मिलेगा? देखिए दोस्तों, प्ले स्टोर में आपको ये कॉल रिकॉर्डर देखने को मिलेगा। ट्रू फोन में लिखा है। ठीक है दोस्तों, ट्रू फोन डायल एंड कॉन्टैक्ट्स एवरीथिंग है इसमें। इसका जरिए आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो बहुत ही आसानी से। इस आइकन को देख लीजिएगा, गूगल प्ले में आपको इस आइकन का थ्रू मिलेगा ये वाला। इसका जो रेटिंग है 4.4 रेटिंग है, 10 मिलियन डाउनलोड है। ठीक है दोस्तों, बहुत ही अच्छे खासे एप्लीकेशन है, और इसका जो रिव्यू है वो बहुत ही कमाल का है। ठीक है दोस्तों, पर मैं आपको बता दूं ये कोई स्पॉन्सर एप्लीकेशन नहीं है या कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, सिर्फ आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। अगर हो सके तो इससे भी अच्छा कोई एप्लीकेशन अगर आएगा तो वो भी वीडियो आपको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, इसका लिंक भी मिलेगा इस एप्लीकेशन का। तो चलिए अभी क्या करना, इसको मैं पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है जिससे आपका टाइम बर्बाद ना हो जाए। ठीक है दोस्तों, पर अभी अगर इसमें कुछ काम बाकी है, अगर मैं चाहूँगा, देखिए दोस्तों, उसको इंस्टॉल करने का बाद आपको यहीं पे ग्रीन कलर दिखेगा। ठीक है दोस्तों, वो कलर चला जाएगा, अभी भी आपको यहीं पे ग्रीन कलर का दिखेगा। अगर मैं चाहूँ इसको अगर ऑन करने के लिए, तो देखिए दोस्तों, यहीं पे कुछ सेटिंग करने के लिए बोल रहा है। ठीक है दोस्तों, डिफ़ॉल्ट फ़ोन ऐप, तो यहीं पे आपको परमिशन देना है, सेट पे क्लिक करना है। करने के बाद देखिए दोस्तों, कौन सा चाहते हो आप, ऊपर वाला चाहते हो या नीचे वाला चाहते हो। ठीक है दोस्तों, मुझे ऊपर वाला ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो गूगल का तरफ से, तो मुझे ये वाला चाहिए, तो मैं इसको सेट डिफ़ॉल्ट पे कर दूंगा। उसका बाद देखिए दोस्तों, परमिशन, कुछ परमिशन के लिए यहीं पे मांगेगा, तो सेट पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ अलाउ करना है। ठीक है दोस्तों, उसका बाद देखिए दोस्तों, ड्रॉ ओवर ऐप, इसको सेट करना है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए, चलिए अभी ये वाला ऐप जहाँ पे रहेगा ये वाला, तो यहीं पे आके आपको यहीं पे क्या करना है, इसको अलाउ करना है, डिस्प्ले ओवर ऐप को अलाउ करना है। अगर ये सब कुछ कर लेंगे, देखिए दोस्तों, मेरा डिस्प्ले चेंज हो चुका है। ठीक है, देखिए दोस्तों, पहले कैसा था और अभी कैसा आ गया, देखिए दोस्तों। पर मैं आपको बता दूं, अभी इसमें रिकॉर्डिंग नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, मैं अगर चाहूँ तो किसी को फ़ोन करेगा तो यस, तो यहीं पे देखिए दोस्तों, रिकॉर्डिंग का कोई भी ऑप्शन आपको यहीं पे नज़र नहीं आ रहा होगा। ठीक है दोस्तों, अगर मैं इस फ़ोन को अगर उठाएगा तो देखिए दोस्तों, ये मेरा ही फ़ोन है। देखिए दोस्तों, देखिए यहीं पे देखिए दोस्तों, फ़ोन भी पिक हो गया, फ़ोन रिसीव भी कर लिया, पर यहीं पे आपको कहीं पे भी फ़ोन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं दिख रहा है। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको छोटा सा एक सेटिंग करना पड़ेगा। तो चलिए पहले इस फ़ोन को कट कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, कट करने के बाद देखिए दोस्तों, आपको मैं बता दूँ, नीचे का तरफ आपको 3 डॉट दिख रहा है, जरूर दिख रहा है, तो यहीं पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने का बाद देखिए दोस्तों, नीचे का तरफ, बिल्कुल नीचे का तरफ आपको सेटिंग दिख रहा है। ठीक है दोस्तों, सेटिंग में आपको क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, सेटिंग में जब आप क्लिक करेंगे तो आपका सामने फिर इतना सारे ऑप्शन खोल के आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे की तरफ आ जाइएगा, तो यहीं पे देखिए दोस्तों, इनकमिंग एंड आउटगोइंग कॉल्स दिख रहा है आपको। इनकमिंग एंड आउटगोइंग कॉल्स में आपको क्लिक करना है। करने के बाद फिर एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसका बाद देखिए दोस्तों, थोड़ा सा नीचे की तरफ आप आ जाएंगे तो आपको क्या दिखेगा, कॉल रिकॉर्ड दिखेगा।
एक मिनट, यहीं पे देखिए दोस्तों, कॉल रिकॉर्ड दिख रहा है, कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपको यहीं पे दिख रहा है, तो यहीं पे आपको क्लिक करना है। करने के बाद देखिए दोस्तों यहीं पे एनेबल कॉल रिकॉर्डिंग, यहीं पे आपको क्लिक करना है। करने के बाद देखिए दोस्तों ओके पे क्लिक करना है। देखिए दोस्तों कॉल रिकॉर्डिंग एनेबल हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अगर सोचिए अभी अगर मैं किसी को कॉल करेगा तो वो रिकॉर्डिंग होगा या नहीं, उसका भी प्रूफ मैं दूंगा, थोड़ा सा धीरज रखिएगा। तो इसमें बराबर हम लोग सेटिंग कर लिया। अभी कट करके बैक चला जाते हैं, फिर मैं फ़ोन लगाते। ठीक है दोस्तों, इसको काम पे नहीं लेना है, डिफ़ॉल्ट हो चुका है, इसको लेना है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों यहीं पे और एक बात मैं बता दूँ, यहीं पे अगर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ऐसा वाला डिफ़ॉल्ट ऑप्शन आएगा, सेट एज डिफ़ॉल्ट, इसको काम पे नहीं लेना है, इसको रिफ्रेश कर देंगे इसका साथ। ठीक है, इसको नहीं, इसको हटा देंगे इधर से, जैसे इसको हटा देंगे। ठीक है, मैं रिफ्रेश कर लिया, इसका जगह पे इसको डाल दिया है, क्योंकि इसमें मैं बहुत सारे काम कर सकता हूँ। तो चलिए अभी चेक करते हैं मेरा वो रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन आया है या नहीं। देखिए दोस्तों दिख रहा है अभी आपको रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन। ठीक है, तो चलिए मैं किसी को फ़ोन लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों फ़ोन भी पिक हो चुका है, यहीं पे टाइम भी दिख रहा है आपको, और यहीं पे देखिए दोस्तों रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी आ गया। तो अगर मैं चाहता हूँ इसको रिकॉर्डिंग करने के लिए, टच कर दिया, यहीं पे देखिए दोस्तों ओके पे क्लिक करना है। कुछ एक्सेस के लिए परमिशन देने के लिए बोल रहा है, तो चलिए इसको परमिशन दे देते हैं, ये वाला ऑफ, फ़ोन पे कर देते परमिशन अलाउ, उसका बाद ट्रू फोन को गॉट इट। चलिए अभी बैक चलते, अभी अगर चाहते हो तो इसको रिकॉर्डिंग कर सकते हो। देखिए दोस्तों रिकॉर्डिंग करना शुरू हो चुका है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं दूसरे किसी बंदे को फ़ोन करके मैं उसका जो रिकॉर्डिंग का आवाज़ है वो मैं सुनाऊंगा, क्योंकि ये फ़ोन मेरा पास है, इसका अगर रिकॉर्डिंग सुनाऊंगा तो आपको लगेगा कहीं गलती मैं कर रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसको कट कर देते हैं और इसको फ़ोन को करते कटिंग। ठीक है, अभी मैं किसी दूसरे बंदे को फ़ोन लगाऊंगा और मैं सुनूंगा जो उसका बात मुझ तक आ रहा है या उसका बात को रिकॉर्डिंग में कर पा रहा हूँ या नहीं। तो चलिए मेरा एक बंगाली दोस्त है, मैं उसको फ़ोन करता हूँ। ठीक है, पता नहीं आपको वो बात समझ में आएगा या नहीं, पर आपको रिकॉर्डिंग हो रहा है क्या नहीं ये तो ज़रूर समझ में आएगा। तो चलिए इसको फ़ोन करते हैं, पहले लाउड में डाल देते हैं। तो देखिए दोस्तों मैं पे नंबर को हाइड करके रखा है। ठीक है, पता नहीं फ़ोन उठाएगा क्या नहीं। हाँ हेलो, बोलो भाई। हाँ भाईजान क्या कर रहा है? बोलो भाईजान बोलो। শুনো লঙ্কা পাবে তোমার কাঁচা লঙ্কা পাবে শুনো লঙ্কা দেবে। ভাইজান কোথায় আছো? এই যে খাচ্ছি রুটি পিজা না কি বলে না। আচ্ছা ঠিক ঠিক আছে ঠিক আছে ঠিক আছে ভাইজান রাখলাম। হ্যাঁ ভাইজান ডিস্টার্ব করার জন্য সরি। ঠিক আছে রাখ রাখ। सो गाइज मैं फ़ोन पे बात कर लिया, वो कुछ खाना खा रहा है। ठीक है, ये मेरा दोस्त है और ये डॉक्टर भी है। ठीक है, तो बात ये ना अभी इसका जो रिकॉर्डिंग हुआ है क्या नहीं बराबर, वो मैं सुनाने का। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मेरा फाइल पे चलते हैं, जाने के बाद ऑडियो पे ये हुआ। ठीक है, শুনো লঙ্কা পাবে তোমার কাঁচা লঙ্কা পাবে শুনো লঙ্কা দেবে। কোথায় আছো? এই যে খাচ্ছি রুটি পিজা না কি বলে না। আচ্ছা ঠিক আছে ঠিক আছে ঠিক আছে ভাইজান রাখলাম। हाँ भाईजान। तो गाइज आई होप मैं आपको प्रूफ का साथ दिखा पाया, जो हाँ ये कॉल रिकॉर्ड हो रहा है, कॉल रिकॉर्ड में कुछ भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। सो गाइज आई होप आपको सारे प्रोसेस बहुत ही अच्छे और क्लीन तरीके से समझ में आ गया होगा। सो गाइज ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्प हुआ है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, एक लाइक तो कर दीजिएगा। अगर आप मुझे यूट्यूब में पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर मिलते हैं अनदर इंटरेस्टिंग टॉपिक में।